I have a set of questions related to blank spelling, and this comes as the second one. I think you have already got the first one and also got some knowledge thereof. So let me start with the first question. Blank spelling में सबसे important जो बात है वो यह है कि options को choose करने में सबसे ज्यादा discretion की जरूरत होती है, स्वविवेक की जरूरत होती है, because there is a great similarity between words, between options. So unless you know exactly the meaning of each and every word given in the options, you will not be able to find out what its context is and in what way such and such word should be used. तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो option choice में हमें यह देखना होता है कि contextual क्या है, संदर्भ के हिसाब से क्या है, और हर चीज में एक delicate distinction होता है, very minute distinction. And only that distinction you have to catch, you have to find out, and then you will have to make a very delicate balance so as to give a meaningful context to your expression. यहां sentence है, the actor drank away with reckless till meeting with an untimely death. तो फिर हिंदी expression, हिंदी sentence मीनिंग के साथ समझना होगा. एक्टर शराब पीते रहा एक रेकलेस, यानी कि वो अपने हेल्थ के प्रति उदासीन होकर, बे इंतहा मीन्स देयर वॉज ए लॉट ऑफ एक्टर्स इन्वॉल्वमेंट इन द एक्ट ऑफ ड्रिंकिंग, सो इट वॉज रिगार्डलेस ऑफ the health condition, because you know whenever you do anything recklessly there is an untoward result coming from that. तो वो भी recklessly पीता रहा, बे इंतहा पीता रहा, तब तक जब तक कि उसको असमयिक मौत ना आ गई. untimely death, death का मतलब premature death, समय से पूर्व. तो वो पीते पीते वो उसको असमयिक मौत आ गई. तो किस तरह से पिया वो, पैशन के साथ, अबैंडन के साथ, एंजॉयमेंट के साथ. ऑफ ऑल दीज वर्ड्स यूज्ड हियर देयर इज ए फाइन डिस्टिंक्शन, एंड इट इज ऑल्सो नेसेसरी टू फाइंड आउट वेदर देर इज एनी केस ऑफ कोलोकेशन और नॉट, बिकॉज इन इंग्लिश देर इज ऑफन ए सिचुएशन ऑफ मेकिंग वन वर्ड collocate with another. So even here you have got the sense of collocation, you have got the case of collocation. तो यहां भी collocation यानी कि दो शब्दों का मिलान जो established तौर पे होता है, उसी तरह से जो है यहां पर हमको देखना है, उस तरह से हमको समझना है. तो यहां पर reckless के साथ collocation के तौर पे हमें केवल abandon की जरूरत होती है. With reckless abandon, that is the established phrase. Let me tell you that this attempt of mine is intended to give you right from the letter first all the words which can be used in such and such sentences, in such and such competitive examinations, I mean to say. Because my effort in this direction is to start from the scratches. मैं शुरू से एक बात मैं आपको यहां पर बता देना चाहूंगा कि जो भी चीज, खासतौर पर मैं इसकी बात कर रहा हूं, ब्लैंक स्पेलिंग की बात कर रहा हूं, मैं अल्फाबेटिकली अंडरटेक किया हूं पढ़ाने का, क्योंकि जस्ट एज यू मेमोराइज वर्ड्स from alphabet A, it is necessary, because in a competitive examination, unless you start from alphabet A, whether it is a phrase or a word or an idiom,
you are not going to make yourself perfect. So I have also taken a decision on giving such and such questions from alphabet A, from the letter A. So यहाँ पर आपको लेटर ए से मैं स्टार्ट किया हूं. मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आर रिलेटेड टू इट. हाउएवर देयर विल बी सम डाइवर्सन्स बिकॉज आई हैव फाउंड आउट ए कॉन्टेक्स्ट इन विच देयर इज सम सिमिलरिटी बिटवीन वर्ड्स फ्रॉम डिफरेंट लेटर्स ऑफ द इंग्लिश अल्फाबेट. तो ये हो सकता है कि कुछ और भी वर्ड्स आए जो कि अलग लेटर से हैं, लेकिन अल्फाबेट के अंतर्गत मैं ए से ही स्टार्ट किया हूं ताकि आपको ईच एंड एवरी पार्ट पर नजर फेंकने का एक बहुत अच्छा मौका मिले. तो यहां पर अब विद रेकलेस अबैंडन ये मतलब ही होता है कि बिल्कुल ही इनडिफरेंट होकर, उदासीन होकर आप जो भी काम करते हैं मौज मस्ती के कॉन्टेक्स्ट में. जैसे आप कह सकते हैं कि यू शुड नॉट ड्राइव विद अ रेकलेस अबैंडन. मीन्स वेन एवर यू हैव टू ड्राइव इट इज विद सम कॉशन. वेन एवर यू हैव टू डू एनीथिंग especially that which involves some kind of risk to your life, if you do that thing with a reckless abandon, then there is every possibility of your getting into trouble. So, jab kabhi bhi aap with reckless abandon mein aap kaam karenge, to iska matlab hai ki aap risk ke irrespective hokar risks ko jo hai apne haath mein lekar kaam karenge, to isliye jo hai wo aapka result bura hoga. तो इसलिए विद रेकलेस अबैंडन का ही प्रयोग करेंगे जब कभी भी आपको इस तरह की बात आए. सेकंड, बाय द 42nd अमेंडमेंट एक्ट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर्मली द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर डीलिंग विद द हाउसिंग नीड्स ऑफ पीपल. 42वां संशोधन अधिनियम के अनुसार संविधान के भारत सरकार ने रिस्पॉन्सिबिलिटी अब जो है एक बात यहां पर थोड़ा सा मैं इसको हटाना चाहूंगा क्योंकि यहां पर जो है खासतौर पे टेंस के हिसाब से रखना होगा. यहां आपको लेफ्ट का प्रयोग करना होगा. लेफ्ट दूसरा है एब्डिकेटेड और थर्ड है गिव अप. भारत सरकार ने अमेंडमेंट एक्ट 2022 में अमेंडमेंट एक्ट के हिसाब से वो जिम्मेदारी छोड़ दिया लोगों के घर संबंधित आवश्यकताओं को डील करने के लिए. अर्थात जो है यहां पर भी जो जिम्मेदारी छोड़ने की बात आती है तो यहां पर लेफ्ट होगा कि एब्डिकेटेड होगा या गिव अप होगा. ये तीन ऑप्शंस को आपको उसमें से चुनना है. छोड़ना सभी का जो है मीनिंग है. तो रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ने की जब बात आती है तो केवल एब्डिकेट का प्रयोग करते हैं. इनफैक्ट वेन एवर देर इज ए क्वेश्चन ऑफ गिविंग अप समथिंग यू विल हैव टू थिंक विच टाइप ऑफ वर्ड इज टू कम जस्ट आफ्टर एनी ऑफ दिस वर्ब्स बिकॉज एज फार एज गिव अप इज कंसर्न इनफैक्ट यू शुड ऑल्सो थिंक ए लिटिल अबाउट द यूज ऑफ गिव अप. आपको गिव अप को भी जो है थोड़ा देखना होगा कि गिव अप का प्रयोग कहां होगा ये छोड़ने के अर्थ में. जैसे आदत इत्यादि, जैसे यू गिव अप स्मोकिंग, you give up this habit or that habit. So whenever this type of question occurs, you should better use give up. जब कभी भी आदत छोड़ने की बात आती है तो हम जनरली गिव अप का प्रयोग करते हैं. तो यहां पर आदत नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ने की बात आ रही है. तो रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ने के लिए केवल हम एब्डिकेट का प्रयोग करते हैं. तो यहां पर फॉर्मली एब्डिकेटेड द रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो यहां ऑप्शन बी जो है वो सही है. Bribery is abhorrent. यहां भी आपको चुनना है कि abhorrent का मतलब क्या होता है. Abhorrent का मतलब होता है वो चीज जो आपके लिए अप्रिय होता है, बहुत आप जिससे नफरत करते हैं, घृणा करते हैं. तो bribery
एक ऐसी चीज है जो हमारे लिए घृणित बात है, जो मेरे लिए घृणित चीज है. नाउ देयर इज अ क्वेश्चन लाइक विच ऑफ द ऑप्शंस, इनफैक्ट यू हैव गॉट थ्री टाइप्स ऑफ प्रीपोजिशंस लाइक टू ऑफ एंड फो. टू ऑफ एंड फो, ये आपको तीन प्रीपोजिशंस मिले हैं एंड यू विल हैव टू मेक ए वाइज सिलेक्शन ऑफ विच ऑफ देम शुड बी देयर, शुड बी मीनिंगफुल हियर. तो यहां पर आपको टू ऑफ और फो में अबहरेंट केवल टू लेता है, यानी कि ऑप्शन ए सही है. सो अबहरेंट टू विल बी देयर एंड इन एनी केस वेन एवर यू हैव टू डिस्क्राइब समथिंग एज अबहरेंट, यू हैव टू यूज अबहरेंट अलॉन्ग विद द प्रीपोजिशन टू, especially when you have got to use some objects immediately after it, that object being only indicative of a person. वो object जिसको आप to के बाद रखेंगे वो व्यक्ति के लिए होगा, क्योंकि वो व्यक्ति ही उससे नफरत करता है. तो यहां पर abhorrent to. Fourth में आते हैं, religion preaches and now you have got faith in a fixed set of rituals and traditions. Religion preach करता है, religion बतलाता है कुछ खास तरह के रिचुअल्स और ट्रेडिशंस का जो फिक्स सेट है उस पर विश्वास को बताता है. वो किस तरह का प्रीच करता है, किस तरह का फेथ की बात करता है, कैसा फेथ रहेगा, लास्टिंग रहेगा, अबाइडिंग रहेगा, इंड्योरिंग रहेगा. इवन हियर यू हैव गॉट ऑल द थ्री एडजेक्टिव्स हैविंग द सेम मीनिंग. लास्टिंग, अबाइडिंग एंड इंड्योरिंग, ऑल द थ्री हैव द सेम मीनिंग. सो इवन हियर देयर इज ए type of confusion, because you may not think which of them will be so appropriate because you find them all somehow similar to one another. लगता है कि इसका भी मतलब होता है बहुत काफी दीर्घ, abiding का भी मतलब होता है दीर्घ, और enduring का भी वही अर्थ होता है कि काफी समय तक जो है कोई चीज रहता है, तो हम उसके लिए इन तीनों में से किसी को यूज करते हैं. लेकिन यहां हम अबाइडिंग का ही प्रयोग करेंगे, क्योंकि जब फेथ और बिलीफ जब लास्ट करता है बहुत समय तक, तो उसके लिए अबाइडिंग का प्रयोग करते हैं. जैसे खासतौर पर वो चीज जो चेंज नहीं होगा, बिकॉज यू नो दैट विच एवर रिलीजन यू बिलोंग टू, यू हैव ए टेनेट्स, यू हैव ए टेनेट ऑफ आइडियोलॉजीज, you have a set of beliefs, you have a set of rules, you have a set of dogmas. So whenever you are indoctrinated into that, whenever you are meant to believe in those things, then those things will never change, because you have the permanent way of believing in it. It is not that now I am going to indoctrinate you for or against something, you will get indoctrinated and after that you will lose that thing. Because there is, as far as religion is concerned, there is a case of indoctrination. You are set in certain ways which can hardly change. जब कभी भी धर्म से संबंधित, विश्वास से संबंधित कोई tenets आता है, कोई सिद्धांत आता है, वो कभी नहीं बदलता है, वो आप बदलते ही नहीं है. तो ऐसी चीज जो फेथ और बिलीफ के साथ आए और वो कभी नहीं बदलेगा, वो दीर्घ काल तक चलता रहेगा, तो वहां पर हम फेथ के साथ और बिलीफ के साथ केवल अबाइडिंग का प्रयोग करते हैं. तो यहां अबाइडिंग का ही प्रयोग होगा. और फिर अगर आपके दिमाग में यह सवाल आ रहा है, कौन रहा है, कि लेटस talk about the distinction between lasting and enduring too, because unless there is a good definition, there may be some kind of confusion lurking in your mind even in the days to come. Because lasting कहते हैं उस context में जब कोई चीज आपका strong होता है, बहुत काफी मजबूत होता है, कि वो जल्दी टूटता नहीं है. इट इज नॉट दैट इट विल नेवर ब्रेक, देयर मे बी, बट बिकॉज इट इज सो स्ट्रॉन्ग इट कैन हार्डली ब्रेक, इट कैन हार्डली कम टू एन एंड. अब जैसे मान लेते हैं कि
there is some negotiation across the table. People across the table are engaged in finding some solution to the problems which have been waging for a long time. So you will always try to find out a lasting solution. Lasting peace there should be. Because if peace is restored by negotiation, if there is an effort to bring peace, bring normalcy, it is not that today it is restored, now it is restored, tomorrow it will break up. There should be something concrete that could make your peace last longer than usual. So, जब कभी भी कोई चीज एफर्ट होता है और वो एफर्ट काफी लंबे समय के लिए हो ताकि वो ऐसे मजबूत धरातल पर हो, मजबूत सरफेस पर हो, मजबूत पैमाने पर हो कि वो बहुत काफी लंबे समय तक चले, तो उसके लिए हम लास्टिंग का प्रयोग करते हैं। और एक बात आप जान लीजिए कि लास्टिंग केवल ऐसे चीज के लिए होता है जो काफी मजबूत हो और उसके पास लॉन्जेविटी बहुत ज्यादा हो, लंबा चले। अब जैसे पीस के लिए भी हो सकता है, वैसे बुरे चीज के भी लिए हो सकता है। जैसे व्हेनेवर एनी वॉर ब्रेक्स आउट, इट लीव्स ए लास्टिंग डैमेज टू द सेटअप ऑफ आवर कल्चर, आवर सोसाइटी और समथिंग एल्स। यदि वॉर जैसा, बैटल जैसा कोई चीज आ जाए तो वो निश्चित रूप से हमारे ऊपर एक लास्टिंग डैमेज दे देता है, बिकॉज व्हाट हैपेंस एज डैमेज कंटिन्यूज फॉर लॉन्ग टाइम। इट इज नॉट दैट इट विल नॉट एंड आवर म्यूचुअल एफर्ट दैट कुड कम टू एन एंड, बट बिकॉज इट इज सो स्ट्रॉन्ग, स्पेशली एज अ रिजल्ट ऑफ समथिंग लाइक ए बैटल ऑफ वॉर, इफ एनीथिंग अनटॉवर्ड हैपेंस, इट लीव्स ए लास्टिंग इंप्रेशन, एंड दैट इज व्हाई लास्टिंग मीन्स कंटिन्यू फॉर अ लॉन्ग टाइम। तो लास्टिंग का प्रयोग हम खासतौर पर उस जगह करेंगे जो पीस हो, जो अच्छे चीज के लिए है, बुरा चीज के लिए भी होता है, बशर्ते कि वो बहुत काफी लंबे समय तक चले और ये हम पर एक असर डाले। तो यहां पर अबाइडिंग हो गया, और एंड्यूरिंग पर भी हम नजर फेंकते हैं। एंड्यूरिंग खासतौर पर मेमोरीज के लिए होता है। अगर आपके बहुत लंबे याददाश्त है या कोई इन्फ्लुएंस है, इंप्रेशन है, तो इंड्योरिंग। जैसे आप कह सकते हैं कि इन माय चाइल्डहुड आई गॉट सम एक्सपीरियंस एंड दैट एक्सपीरियंस लेफ्ट एन एंड्योरिंग मेमोरी इन मी, बिकॉज वी स्टिल रिमेंबर दैट थिंग, वी स्टिल हैव दोज थिंग्स इन द माइंड, एम्बेडेड इन द माइंड। सो इट कुड बी सेड दैट व्हाटएवर हैपेंड इन द पास्ट, whatever happened in my childhood left an enduring impact, enduring memory. So enduring ke sath hamesha memory, influence ityadi, iske sath aap khas taur par memories ya fir influence ityadi ka prayog karenge. Aur abiding ko main batai diya फेथ और बिलीफ के साथ, और लास्टिंग का प्रयोग आप पीस हो या और भी कोई बुरा चीज हो जो इतना स्ट्रॉन्ग रहा कि काफी दिन तक चलता रहा। द होल वॉज फिल्ड टू नाउ एबिलिटी एक्सटेंड कैपेसिटी, इवन हियर यू हैव गॉट अ केस ऑफ कॉलोकेशन, बिकॉज एज फार एज फिल्ड टू इज कंसर्न्ड इट ऑलवेज गोज विद कैपेसिटी। सो फिल्ड टू के बाद हम हमेशा कैपेसिटी का प्रयोग करेंगे। इसको आप जस्ट दिमाग में रख लें कि यह एस्टैब्लिश्ड है, देयर इज परहैप्स नो लॉजिक अबाउट इट, एंड यू हैव टू नोट डाउन एज समथिंग ऑलवेज कमिंग अप एज वन ऑफ द यूजेस। तो आपको यहां पर केवल इतना ही जानना होगा कि फिल टू कैपेसिटी का मतलब है कि खचा खच हॉल भरा था। कैपेसिटी का मतलब होता है अ स्पेस ए रूम ए बिल्डिंग एटसेट्रा हैज। तो जब कभी भी फील्ड
यहाँ पर टू जो है वो एक्सटेंट बतलाता है हद, वो फिल था किस हद तक, तो कैपेसिटी भर, यानी कि जितना उसका स्पेस था उतना तक वो भरा था। तो यहाँ पर अबिलिटी नहीं समझना चाहिए कि अबिलिटी से का साथ इसका कोई रिश्ता है, बिकॉज इन सम केसेस अबिलिटी एंड कैपेसिटी गो टूगेदर, स्पेशली इन दैट बोथ हैव द सेम मीनिंग, बट हियर देर इज नॉट एनी सिमिलैरिटी बिटवीन कैपेसिटी एंड अबिलिटी, एंड दैट इज वाई यू शुड नोट दैट फिल टू शुड ऑलवेज बी फॉलोड बाई कैपेसिटी। तो यहाँ पर कैपेसिटी का ही प्रयोग करेंगे। Six, as per the Citizenship Act, you have the right of now settlement, home, abode. Citizenship Act, यानी कि नागरिकता अधिनियम के अनुसार आपके पास घर का अधिकार है। Means, if you are a citizen of India, if you are a citizen of any country, at least you should have this right, you should enjoy this right that you live there. No one can dare say to you, why should you be living here? Why are you living here? Because you are entitled to living there. You are entitled to settlement there. So obviously, even here, you have out of these three options, some kind of selection, which you will have to take very cautiously. This selection you will have to make very cautiously, so that by using one of them in the blank, you could make your expression complete, both meaningfully and contextually. तो आपको यहां पर तीन में से किसको रखना होगा? यहां केवल ऑप्शन सी सही है, क्योंकि इवन हियर देर इज अ केस ऑफ कोलोकेशन, बिकॉज वेन एवर यू हैव गॉट दिस फ्रेज द राइट ऑफ, whenever you have got this phrase, this idiomatic expression like the right of, it is always followed by abode rather than either of these words, either of these two words. Neither settlement nor home can fit there. Instead, you will always have to use only abode, because the right of always precedes this particular word. So, yahan par right of abode ek established phrase hai, इसका प्रयोग यहां पर करना होगा। तो फाइनली मैं यही कहना चाहता हूं कि ये सारी बातें बहुत खास नहीं थी, खास इन अ सेंस कि इसमें माथापच्ची की कोई जरूरत नहीं है, देयर इज नो ब्रेन रैकिंग एफर्ट, ऑल इज क्रिस्टल क्लियर, एवरीथिंग आई हैव ट्राइड टू मेक क्लियर हैज बीन क्लियर इनडीड टू यू, एंड देयर इज नॉट एनी रूम फॉर any type of confusion that could hit your mind as to how it has happened, because everywhere I have tried my utmost to make each and everything so clear to you. So iske saath main yahi karna chahunga ki jo collocation hai ya established idiom hai, is par bhi aapko dhyan dena hoga, kyunki wo sare cheeze jo hai keval मेमोराइज करने की चीज है, वो सारी चीजें केवल दिमाग में रखने की चीज है, उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि ये इसके पीछे लॉजिक कुछ नहीं है, हालांकि कुछ लॉजिक भी आएंगे। ब्लैंक्स फिलिंग में मैं आपको एक बात बता दूं कि लॉजिक से ज्यादा बहुत काफी डिसेंडिंग माइंड रखना होगा, बहुत काफी अक्यूमन की जरूरत है, बहुत काफी सतर्कता की जरूरत है, बिकॉज इन सच केस दे ऑलवेज ट्राई टू मेक यू ट्रिप, they always try to make you get confused, because in a certain section of a competitive examination, because there are a few sections, there are a number of sections in the competitive examinations of English, there may be some kind of easiness, there may be some kind of convenience with you, especially with regard to understanding where such and such thing should be. But as far as this one is concerned, most of the students who have talked to me about it have always expressed their compulsion, their helplessness about finding out a suitable solution to some problems. But let me tell you finally that with this effort that I have made in this direction, I will definitely give you the lasting solution to that problem, wherein you will find fully comforted, yourself fully comforted, there will be not any confusion, there will be not any misgiving. तो मैं यही बता रहा हूं कि आपको जिस अंदाज से मैं सिखा रहा हूं, समझा रहा हूं, आप बिल्कुल कंफर्टेड फील करेंगे, और फिर भी अगर कोई भी दिक्कतें आती है, कोई कंफ्यूजन आता है, तो आई हैव ऑलवेज मेड यू
aware of this this convenience that I would like to provide you with, that you have to make a reference to that thing in the comment box. और एक बात जो मैं बहुत खास तौर पे कहना चाहता हूं कि सब्सक्रिप्शन आपको देना होगा, बिकॉज दैट इज द होल मार्क, दैट इज द ग्राउंड आई विल हैव टू मेक माय कंस्ट्रक्शंस स्टैंड. ये मेरा कंस्ट्रक्शन है, मेरे दिमाग का कंस्ट्रक्शन है, मेरे दिमाग का कंजेक्चर है, ये स्टैंड करेगा जस्ट ऑन द कॉर्नर स्टोन ऑफ द सब्सक्रिप्शन दैट यू विल बी मेकिंग फॉर मी, फॉर माई सेक, फॉर द सेक ऑफ दिस दिस एंडलेस एफर्ट. तो आपको सब्सक्रिप्शन के आधार पर ही मेरा प्रयास और भी जीवंत होता रहेगा और लाइवली होता रहेगा. इसलिए इस बात पर जरूर नोट फरमाएं, जिस बात पर जरूर आप ध्यान दें, क्योंकि आप विद्यार्थी हैं तो आपको इससे वास्ता होगा ही. और मैं एक बात और भी क्लियर कर दूं कि हर कोई इस फील्ड में है, हर कोई अपने इस तरह से प्रयास कर रहा है, लेकिन अब तक का जो भी प्रयास है, इस प्रयास जो मैंने किया, इसको जरा कंपेयर करके आप औरों से देखें, निश्चित रूप से यू विल फील, यू विल से आउट ऑफ सम इमोशन, फ्रॉम सम काइंड ऑफ एक्सक्लेमेशन, व्हाट ए मैजिक इट इज, व्हाट ए मिरेकुलस एफर्ट इट इज, बिकॉज थ्रू दिस यू हैव बीन गेटिंग बेनिफिटेड ओवर सम वीक्स राइट नाउ, एंड यू विल ऑल्सो बी गेटिंग बेनिफिटेड, आई अश्योर यू. और इसी के साथ मैं यहां इस चीज को खत्म कर रहा हूं, आपसे अलविदा लेता हूं. जय हिंद.